मेरा नाम सैयद रज़ा हुसैन ज़ैदी है। मैं नूर खान बाज़ार हैदराबाद का रहने वाला हूँ। मुझे साइनस की प्रॉब्लम थी, तो यहाँ पे मैग्नस ईएनटी हॉस्पिटल दिलसुख नगर पे सेप्टोप्लास्टी की सर्जरी करवाया हूँ नवंबर में। अभी तक सब बढ़िया है। आई मीन जब प्रॉब्लम्स थी तो इन्हेलर वगैरह यूज़ करने का प्रॉब्लम होता था, इवन बाम्स एंड ऑल एंड बट करेंटली नो इश्यूज़। बट इवन पोस्ट सर्जरी केयर भी बहुत अच्छी प्रोवाइड कर रहे हैं, तो गुड जॉब ऑन द सर्विस। थैंक यू।